आज के वीडियो में हम सीखेंगे एनिमेटेड सब्सक्राइब बटन ग्रीन स्क्रीन वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल लोकल एमसीटी में। सबसे पहले सारे मीडियाज जो हमें अपने प्रोजेक्ट में उपयोग करने हैं उसे इंपोर्ट करते हैं, जैसे कि माउस क्लिक साउंड इफेक्ट, पॉइंटिंग फिंगर PNG फाइल एंड सब्सक्राइब बटन PNG फाइल। PNG फाइल में मोस्टली बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट होती है। इमेजेस को हम ड्रैग करते हैं टाइमलाइन पर। स्क्रीन साइज के हिसाब से इमेजेस एडजस्ट करें और पोजीशनिंग करें। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पोजीशनिंग करें। बैक इमेज और फ्रंट इमेज में कौन से इमेज रखनी है। यहाँ पर मैंने स्क्रीन के सेंटर पोजीशन को चुना है और पॉइंटर फिंगर इमेज को पहले रो में प्लेस किया है और सब्सक्राइब इमेज को उसके नेक्स्ट रो में। इससे पॉइंटर फिंगर सब्सक्राइब बटन के ऊपर दिखेगी। याद रखें, फर्स्ट टाइमलाइन रो फ्रंट में दिखेंगी और सेकेंड रो इमेज बैक में दिखेंगी। इमेज पर क्लिक करने पर एडिटिंग पैन ओपन होती है और हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कलर और मोशन एडिट कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने सब्सक्राइब बटन इमेज को सेलेक्ट किया है। मैंने इसका कलर चेंज नहीं किया, बस मोशन इफेक्ट दे रहा हूँ। मैंने बूम इफेक्ट सेलेक्ट किया है। यहाँ पर मोशन इफेक्ट्स बहुत सारे अवेलेबल हैं। अपनी एनिमेशन और रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। और मैंने फिंगर पॉइंटर इमेज सेलेक्ट किया और उसको मूव टू अपर राइट इफेक्ट दिया है। अब मैं स्लाइडर को मूव करके इफेक्ट्स टेस्ट कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं, कोलैबोरेशन दिख नहीं रही होगी दोनों इमेजेस के बीच में। कुछ एडजस्टमेंट टाइमलाइन पे करते हैं। इमेजेस को हम टाइमलाइन पे स्ट्रेच या शॉर्ट कर सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। अब हम माउस क्लिक साउंड को ड्रैग करके टाइमलाइन पे लाते हैं और टाइमलाइन पे एडजस्ट करते हैं, ठीक उस समय जब पॉइंटर फिंगर का बूम इफेक्ट चले। उसके लिए मैंने फिंगर इमेज को कट किया और उसको दो भाग में डिवाइड कर दिया। राइट क्लिक करके ड्रॉप डाउन एक्शन लिस्ट आती है, वहां से हम ड्यूरेशन दे सकते हैं। मैंने यहाँ मेन सेक्शन को 4 सेकंड दिया और स्मॉल सेक्शन को 4 FR। ड्यूरेशन फॉर्मेट आवर, मिनट, सेकंड, FR। आप मेरी यूजर इंटरफेस वीडियो जरूर देखें, जिसमें मैंने सारे टूल्स यूज करने बताए हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। ध्यान रखें, ड्यूरेशन बढ़ाने से एनिमेशन स्लो होती है और शॉर्ट करने में मोशन इफेक्ट्स क्लियरली विजिबल नहीं हो पाती। ये एडजस्टमेंट आप अपनी एनिमेशन रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। जो मेन सेक्शन है उसको मैंने मूव टू अपर राइट मोशन इफेक्ट दिया और स्मॉल सेक्शन को बूम इफेक्ट दिया। फाइनली साउंड इफेक्ट को एडजस्ट करता हूँ स्मॉलर सेक्शन के नीचे, ताकि थोड़ी रियलिस्टिक फीलिंग आए। यहाँ 4 FR बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन है, इसलिए मोशन इफेक्ट बहुत ही फास्ट है। ये आप पे निर्भर करता है कि क्या रिक्वायरमेंट है और किस तरह की एनिमेशन है और आप क्या ड्यूरेशन रखना चाहते हो। अब माउस क्लिक साउंड इफेक्ट डेसिबल। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो तो आपको पता होगी डेसिबल SI यूनिट होती है साउंड की। चलिए एडजस्टमेंट करते हैं। मैंने इंक्रीज किया 12 dB और क्लिप को क्रॉप कर दिया। हम स्लाइडिंग बार को ऊपर या नीचे स्लाइड करके dB इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं, या ऑडियो क्लिप पे डबल क्लिक करें, प्रॉपर्टीज खुल के सामने आती है और वहां से भी हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से dB चेंज कर सकते हैं। अब एनिमेशन इफेक्ट्स चेक करते हैं वीडियो पैन पे। ऑडियो डिसिबल को रिड्यूस करते हैं क्वालिटी मिक्सिंग के लिए और सेट करते हैं 1.82 dB पे। अब सब रेडी है अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से।
टाइमलाइन को टॉप रो पे मूव कर देते हैं और नीचे की रो ब्लैंक कर देते हैं। हम इंसर्ट भी कर सकते हैं ब्लैंक रोज। अब हम मीडिया टैब पे क्लिक करते हैं बैकग्राउंड सेट करने के लिए। मैंने ग्रीन बैकग्राउंड सेलेक्ट किया और अनवांटेड ग्रीन पार्ट डिलीट कर दिया। अब रिव्यू करते हैं एनिमेशन ग्रीन बैकग्राउंड पे और सब सही है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। फाइनली एक्सपोर्ट करते हैं प्रोजेक्ट को और इसे हम अपने दूसरे प्रोजेक्ट में यूज करेंगे अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। एक्सपोर्ट पे क्लिक करें, नेम असाइन करें। यहाँ मैंने ग्रीन कर्सर सब्सक्राइब दिया है, आप कुछ भी दे सकते हैं। रिजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने डिफॉल्ट सेलेक्ट किया और MP4 फॉर्मेट में एक्सपोर्ट किया है। अगले वीडियो में हम सीखेंगे ग्रीन वीडियोस हम कैसे यूज करते हैं अपने प्रोजेक्ट्स में। फाइंड टारगेट पे क्लिक करें और आउटपुट में आपको एक्सपोर्टेड वीडियो मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। उन लोगों तक जरूर पहुँचाएं जो वीडियो एडिटिंग स्किल्स इंप्रूव करना या सीखना चाहते हो। धन्यवाद।